You're a superhero. क्या कुछ बोले क्या? और सनी बोले कि आया मैं तो सुन रहा कस्टमर। अच्छा। पेट्रोल बिल्कुल नहीं। आगे। पेट्रोल बढ़ा गया ये डाउन तो। कितने बजे पेट्रोल पंप पहुंच जाएगा भाई, है ना? इतना तो डराना चाहिए ना, पेट्रोल पंप तक पहुंच जाए। हाँ। लड़का ये फोटो मत डाल देना प्लीज, विक्की प्लीज।